अगर आप प्लेन में ये छोटी गलती कर देते हो तो आपको 25 लाख का नुकसान झेलना पड़ सकता है। प्लेन में कई बार देखा गया है कि कई लोग अक्सर इमरजेंसी गेट या हैंडल खोल देते हैं, जिससे पलक झपकते ही इमरजेंसी स्लाइड खुल जाती है। ये दुनिया की सबसे महंगी डिस्पोजेबल आइटम है। इसको एक बार यूज करने का खर्चा 25 लाख आता है। ये स्लाइड सिर्फ 6 सेकंड में पूरी तरीके से खुल जाती है और ये इतनी हाईटेक होती है कि 90 सेकंड तक 1000 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा टेम्परेचर झेल सकती है। जरूरत पड़ने पर पानी में लैंडिंग के दौरान बोट का काम भी कर सकती है, जिससे लोगों को 90 सेकंड के अंदर जान बचा के भागने का मौका मिल जाता है।